ये क्या है? ये अजवाइन का ट्री है। ये मेरे पास है। ये कितना बड़ा हुआ है देखिए। ये अजवाइन का ट्री है। ये मैं रोज़ पीती हूँ। ग्रीन टी के बदले ये पीना चाहिए। ये बहुत ही गुणकारी होता है। इसके बेनिफिट्स के बारे में जानिए है। देखिए, इसे अजवाइन कहते हैं। देखिए, ये मेरे पास पौधा है, मैंने लगाया है। ये बहुत सुंदर दिखता है और ये बहुत बड़ा भी हो जाता है। अगर आप ये डंठल भी आप लगा देंगे मिट्टी में तो ये हो जाएगा, और इसको पानी में भी डालेंगे तो ये पानी में भी हो जाता है। बहुत अच्छा है ये अजवाइन है। देखिए, ये कितने काम का चीज़ है आप जानते नहीं हैं। क्या आपका ग्रीन टी ख़त्म हो गया है तो ये ग्रीन टी बन सकता है, जो कि मैं रोज़ पीती हूँ। हमारे घर में ये रोज़ पीते हैं सब। देखिए, इसका एक पत्ता लीजिए और थोड़ा अजवाइन डालिए या फिर हल्दी थोड़ा डालिए और थोड़ा सौंठ डाल के इसको बॉईल करिए और हो गया आपका ग्रीन टी। ग्रीन टी आप पीजिए। और फिर क्या करेंगे, आपको ऐसे बड़ा बड़ा पत्ता लेना है। इसको माइक्रोवेव में 5 मिनट या 2 मिनट के लिए आप इसको गर्म कर लीजिए। फिर इसको आपको जो भी चटनी बनाएंगे या रायता बनाएंगे उसमें इसको स्प्रिंकल कीजिए। आज एक कसूरी मेथी इसे भी आप डाल सकते हैं। देखिए, और फिर क्या करेंगे, देखिए इसे आप 10-12 ऐसे ले लीजिए तोड़ के और इसको पीस लीजिए। इसको चटनी बना के खाइए। इसमें क्या डालेंगे, थोड़ा दही और थोड़ा साल्ट। ये बड़ी चटनी बन गया आपका। आप पकौड़े के साथ इसे खा सकते हैं। देखिए कितना अच्छा लगेगा आपको, और इतना हेल्दी है आप इसे हैरान हो जाएंगे सुन के इसका। तो आप ये ट्राई कीजिए और आपका ग्रीन टी को स्किप कीजिए और ये आज ऐड कीजिए आपके ग्रीन टी की तरह। देखिए कितना कमाल होता है।